हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे भूकंप से जुड़े कुछ रोचक तथ्यों के बारे में। पृथ्वी पर हर साल लगभग 5 लाख भूकंप आते हैं, जिनमें से 1 लाख ही महसूस किए जा सकते हैं और सिर्फ 100 भूकंप ही ऐसे होते हैं जो तबाही मचाते हैं। भूकंपों की वजह से हर साल 8000 लोग मारे जाते हैं और उससे कई गुना ज्यादा लोग घायल होते हैं। सन 1960 में चिली में आए भूकंप को आधुनिक युग का सबसे तेज भूकंप माना जाता है, जिसकी तीव्रता 9.5 थी। साल 2011 में जापान में आए भूकंप के कारण पृथ्वी के घूमने की गति 1.8 माइक्रोसेकंड तेज हो गई थी। हिंदू मान्यताओं के अनुसार पृथ्वी एक कछुए की पीठ पर खड़े 8 हाथियों पर टिकी है और ये कछुआ भी एक सांप के फन पर संतुलन बनाए खड़ा है। जब इनमें से कोई जानवर हिलता है तब धरती के कंपित होने के कारण भूकंप आता है। पृथ्वी के उत्तरी गोलार्ध में दक्षिणी गोलार्ध के मुकाबले ज्यादा भूकंप आते हैं। विश्व के 90% भूकंप प्रशांत महासागर और उससे जुड़े क्षेत्रों में आते हैं। चांद पर आने वाले भूकंपों को मून क्वेक कहा जाता है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। ऐसे ही